हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल हेल्थ मेडिसिन। आज के हमारे इस वीडियो में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप मानी जानी नाम जो फेंसाडिल डीएक्स है, ये कैसे खांसी में फ़ायदा करता है, आइए इसी के विषय में आज इस वीडियो में जानते हैं। तो इसके क्या यूजेज हैं, सबसे पहले ये जान लेते हैं। तो ये फेंसाडिल डीएक्स सिरप बहुत ही अच्छी मेडिसिन है जो खांसी की मेडिसिन है और ये खांसी के लिए प्रयोग किया जाता है। जैसे आपको सूखी खांसी आती है तो उसी में इसका प्रयोग बहुत ज़्यादा किया जाता है। जैसे आपको जब खांसते हैं तो आपकी जो बलगम है वो सूख जाती है आपके गले में, तो उसी को ये निकालने का काम करता है और बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। आइए इस मेडिसिन के कंपोजिशन के विषय में बात कर लेते हैं। तो आप इस बॉक्स पे देख सकते हैं डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरोफेनरामिन मेल्टेड कप सिरप है। तो ये कितनी मात्रा में मिली हुई है ये आप बॉक्स में देख सकते हैं, 10 mg और 2 mg। और आइए इस कंपनी की बात कर लेते हैं। तो ये एबॉट कंपनी के द्वारा बनाई गई जेनरिक मेडिसिन है जो आसानी से आपको किसी भी केमिस्ट शॉप पर और ऑनलाइन मिल सकता है। आप इस दवा में छूट भी करवा सकते हैं क्योंकि ये जेनरिक मेडिसिन है। तो फ्रेंड्स, आइए इसके साइड इफ़ेक्ट के विषय में कुछ बात कर लेते हैं। तो इसके साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा कुछ नहीं, लेकिन आपको कुछ ऐसे साइड इफ़ेक्ट हों जो आपके खांसी आने से विपरीत हो, तो आप इस मेडिसिन का प्रयोग करना बंद कर दें और तुरंत अपने स्थानीय डॉक्टर से संपर्क करें। जैसे लाल लाल चकत्तों का पड़ना और मुंह का सूखा होना, खाना का अपच होना, वोमिटिंग होना, ऐसी कोई भी समस्या आपको दिखती है तो आप तुरंत इस सिरप का प्रयोग करना बंद करते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए अब इसके डोजेस के विषय में बात कर लेते हैं कि इसके कैसे यूज करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इस सिरप का प्रयोग आपको भोजन के बाद ही प्रयोग करना है और जो 10 साल के ऊपर हैं उन्हें यह प्रोडक्ट को 10 ml सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम देना है। और जो 10 साल के नीचे और 5 साल के ऊपर बच्चे हैं उन्हें 5 ml 3 बार आप दे सकते हैं, वो भी भोजन के बाद। एक और ख़ास सूचना ये है, इस सिरप को जब भी आप प्रयोग करें तो शेक वेल बिफोर, पहले आप इस अच्छी तरीके से हिलाएं और फिर उसके बाद इस सिरप का प्रयोग करें। इस सिरप के प्रयोग करने के बाद आपको पानी 1 घंटे तक नहीं पीना है, या अगर पानी आपको पीना है तो वो भी गुनगुना पानी या गर्म पानी आपको पीना है। तो फ्रेंड्स, आइए अब इसके एमआरपी को देख लेते हैं। तो ये 87 रुपीज़ में आती है मेडिसिन, जो कि बहुत ही सस्ती मेडिसिन और बहुत ही अच्छी मेडिसिन है और ये काफ़ी पुरानी मेडिसिन है। तो इसे आप अच्छे से प्रयोग कर सकते हैं अपने खांसी को ठीक करने के लिए। तो फ्रेंड्स, ये थी फेंसाडिल डीएक्स सिरप के विषय में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और कुछ पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में सेंड करें। आपने वीडियो को लास्ट तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।